तुझे देखा तो ये जाना केजरीवाल, दिल्ली में होता है सफाई अभियान, अमित शाह को पता नहीं है, दिल्ली में मिलती दवा दारू है। अरे कमबख्त फोन किसका आ गया? हेलो हेलो कौन? नमस्कार। नमस्कार केजरीवाल जी, नमस्कार। केजरीवाल जी, अमित शाह का मेरे पास फोन आया था अभी थोड़ी देर पहले। वो आपसे मिलने के लिए आ रहे हैं। आपने किन किन चीजों का बंदोबस्त किया है उनके लिए बताओ मुझे। शौचालय का इंतजाम कर दिया। क्या शौचालय का? लगता है आपको उनके बारे में सब कुछ पता है। सबसे पहले आते ही वो शौचालय जाएंगे, उसके बाद किस चीज का बंदोबस्त किया है जरा बताना। पानी का इंतजाम कर दिया। क्या पानी का? अरे केजरीवाल जी, जब शौचालय का बंदोबस्त करते हैं तो पानी वानी सब उसमें रहता है। अच्छा, अब मैं समझा। आप एक एक चीज गिनवा के बताओगे। चलो मैं ही बता देता हूँ। आपने पहले शौचालय का बंदोबस्त कर दिया, फिर पानी का कर दिया, फिर कुंडी का कर दिया। कुंडी टूटी हुई थी, मैंने कल ही नई कुंडी लगवाई है। और क्या क्या करा है जरा अभी बता दो। अब सीवर की लाइन भी डल रही है। अरे मेरे बाप, जब सीवर की लाइन नहीं डली थी तो शौचालय कैसे बनवा दिया आपने? ओहो, आपका काम भी झुलमुल झुलमुल करके चलता है। अच्छा, और क्या क्या बंदोबस्त किया जरा बताना। स्कूल का इंतजाम कर दिया। क्या स्कूल का बंदोबस्त कर दिया? अरे केजरीवाल जी, अमित शाह का बच्चा है क्या वो जो स्कूल जाएगा? अरे वो 58 साल का बुड्ढा हो गया है। नहीं नहीं, मेरा मतलब है 65 का हुआ, 70 का मुझे तो पता ही नहीं चलता। उम्र छुपा लेते हैं ना बड़े बड़े नेता, मेकअप वेकअप लगाते हैं ना महंगे महंगे, इसलिए इनकी उम्र पता नहीं चलती है। अच्छा, और इससे थोड़ा बच के रहना, ये मोदी का भतीजा है मोदी का। और क्या बंदोबस्त किया है इसके लिए खाने पीने वाले बताओ जरा। दारू का इंतजाम कर दिया। क्या दारू का? अरे केजरीवाल जी, अमित शाह दारू पीते हैं क्या? लगता तो नहीं है। अच्छा, मैं अभी उनसे फोन करके पूछ लेता हूँ। कमबख्त फोन लगाओ अमित शाह को जल्दी से। दारू का बंदोबस्त हो चुका है। अमित शाह जी, आप क्या कहना चाहोगे केजरीवाल के बारे में? उन्होंने आपका सीवर का इंतजाम कर दिया, शौचालय का इंतजाम कर दिया, दारू का कर दिया, और थोड़ी बहुत दारू बच जाए ना तो बिल्लू की तरफ भी कर देना। बहुत रिक्वेस्ट करके दारू का बंदोबस्त किया है केजरीवाल जी से। अब बताओ आप क्या कहना चाहोगे केजरीवाल के बारे में? केजरीवाल जी 2 दिन पहले कहते हैं, क्या कहते हैं? अरे यार ले लो इसको। क्या? अरे ले लो इसकी? नहीं नहीं, मेरा मतलब है क्या कह रहे हो अमित जी? मुझे कुछ समझ में नहीं आया, फिर से बोलो। अरे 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 भाई अरे अमित जी, मैं किसी की नहीं, नहीं नहीं, मेरा मतलब मैं किसी की नहीं ले रहा हूँ। आप क्या ना क्या चाहते हो? अरे अरे क्यों चिल्ला रहे हो? दारू का नशा हो गया क्या? जरा फिर से बोलो, क्या बोलना चाहते हो? छोड़ दो इसको, छोड़ दो। अरे किसको छोड़ दूं? अबे मैंने किसी को नहीं पकड़ रखा है। अरे भाई, लगता है मुझे झूठे केस में अंदर डलवाएगा। अरे सही सही बोलो, इतनी दारू क्यों पी ली? फ्री की मिल गई तो। सिक्योरिटी वाले ले जाओ इसको। अरे मेरे बाप, कमाल हो गया। अरे सिक्योरिटी क्यों बुला रहा है? मैंने किसी की नहीं ली, ना ही मैंने किसी को पकड़ा है। अरे भाई साहब, मुझे छोड़ दो। सिक्योरिटी क्यों भेज रहे हो मेरे पास? सिक्योरिटी वाले उसको ले जाओ जरा। अरे बाप रे, लगता है फ्री की दारू का नशा हो गया है इनको, और झूठे केस में मेरे को अंदर भिजवा रहे हैं। अरे केजरीवाल जी, जरा सुनिए ये क्या कह रहे हैं, इसके बारे में क्या कहोगे आप? करो ना भाई। क्या करो भाई? अरे केजरीवाल जी, ये क्या बोल रहे हो? क्या करना है? अमित जी, अब केजरीवाल जी आ गए, इनको पकड़ लो, इनको ले जाओ, कहाँ ले जाना है? मुझे छोड़ दो। सिक्योरिटी वाले ले जाओ जरा इसको अंदर। अरे बाप रे, केजरीवाल को अंदर ले गया सिक्योरिटी वाला। अमित जी, क्या कुछ हो रहा है अंदर, जरा बताना। केदी केदी इतना कुछ नहीं हुआ इस और देखे। अरे मैं इधर नहीं देखूंगा, मैं तो फ्री की दारू के चक्कर में आ गया था तुम नेताओं के पास। मैं तो जा रहा हूँ अपने घर, वहीं खेत में जा करके गेहूं बो के अपनी खेती करके गुजारा कर लूंगा। पर फ्री की दारू के पीछे नहीं भागूंगा, वरना पता नहीं क्या क्या कर दोगे तुम। अरे भाई, मजे ले लिया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और यहाँ से रेड कलर का बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा के कर लें ऑल पे, ताकि हमारी सभी वीडियोज की जानकारी आपको मिले बिल्कुल मुफ्त। जी हाँ, बिल्कुल।